दोस्तों, पतंजलि की आरोग्य वटी काम आती है शरीर को निरोगी रखने के लिए, विभिन्न तरह के एलर्जिक डिसीज़ को ख़त्म करने के लिए। आज की वीडियो में हम आपसे बात कर रहे हैं पतंजलि की आरोग्य वटी के बारे में। इस वीडियो में हम विस्तार से चर्चा करेंगे किस तरह की है मेडिसिन, इसमें मिलाई गई मुख्य जड़ी बूटियों की जानकारी, इसके फ़ायदे, सेवन विधि और सावधानियों के बारे में। तो अपनी वीडियो के मेन कंटेंट को शुरू करते हैं और सबसे पहले मैं आपको इंट्रोड्यूस कराता हूं पतंजलि की इस आरोग्य वटी के साथ में। जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरे पास में एक छोटी सी डिब्बी रखी है जिसमें कुल मिलाकर के 80 टैबलेट आती हैं पतंजलि की आरोग्य वटी। आरोग्य का यदि हिंदी शाब्दिक अर्थ देखें तो इसका मीनिंग होता है रोग रहित। तो आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस मेडिसिन आरोग्य वटी के सेवन से मिलने वाले फ़ायदों के बारे में। और फ़ायदे समझने के लिए ज़रूरी है कि हम ध्यान दें इसमें मिलाए गए मुख्य तत्वों के बारे में। तो इसका जो फॉर्मूलेशन है डिब्बी की साइड में कंपनी ने लिखा हुआ है और इसमें कुल मिलाकर के 3 जड़ी बूटियों, जिसमें से गिलोय होती है 250 mg, उसके अलावा नीम होता है 125 mg और तुलसी होती है 125 mg प्रत्येक टैबलेट के अंदर। कुल मिलाकर के 500 मिलीग्राम मेडिसिन एक टैबलेट में होती है। बहरहाल अब बात करते हैं हम इस मेडिसिन से मिलने वाले फ़ायदों के बारे में। तो जैसा कि इसके तीनों ही तत्व हैं, गिलोय, नीम और तुलसी, ये तीनों ही तत्व काम आते हैं बॉडी में जो एक डिसीज़ होती है मौसम बदलने के साथ में, उनको दूर करने के लिए। जैसे कि मौसम चेंज होने पर खांसी होना, जुकाम होना, छींके लगना इत्यादि समस्याओं में यूज़ किया जा सकता है। उसके अलावा गिलोय और तुलसी जो रहती हैं, ये बॉडी की इम्यूनिटी को बढ़ाने का काम करती हैं। अर्थात ऐसे रोगी जिनकी इम्यूनिटी वीक है, रोग प्रतिरोधी शक्ति काफ़ी कमज़ोर है, तो ऐसे लोगों के लिए यह पतंजलि आरोग्य वटी डेली सेवन करना काफ़ी अच्छा एक ऑप्शन रहता है। चूँकि इसके अंदर नीम मिलाया गया है, नीम हेल्प करता है बॉडी को डिटॉक्स करने के लिए, बॉडी में से टॉक्सिन्स निकालने के लिए, ब्लड को प्यूरिफाई करने के लिए, लीवर को ताकत देने के लिए, और शरीर और खून के अंदर बढ़ती हुई गर्मी को शांत करने के लिए। तो ऐसी कोई भी डिसीज़ जिसमें पित्त का दोष जो है बढ़ रहा हो, पित्तज विकार शरीर में पैदा हो रहे हों, ऐसी कंडीशन में भी आप पतंजलि आरोग्य वटी का सेवन कर सकते हैं। कुल मिलाकर के तीनों तत्व जब मिलकर काम करते हैं तो ये URTI और LRTI अर्थात रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, चाहे वो अपर पार्ट हो चाहे वो लोअर पार्ट हो, दोनों ही तरह के रोगों में यह आपको लाभ पहुंचाती है। शरीर में अचानक से कोई एलर्जी हो गई है, पित्ती आदि उछलने की समस्या हो रही है, बार बार अर्टिकेरिया बन जाता है, तो ऐसी कंडीशन में भी यह नियमित तौर पर पतंजलि आरोग्य वटी सेवन करने से आपको फ़ायदा मिलता है। इन सब के अलावा वायरल फीवर की कंडीशन हो, जुकाम बना रहता है, नाक की आंतरिक कला में स्वेलिंग आ जाती है इन्फेक्शन के कारण, साइनोसाइटिस का रोग होता है, उसमें आप यूज़ कर सकते हैं। हल्की फुल्की खांसी की समस्या में आप इस पतंजलि आरोग्य वटी का सेवन कर सकते हैं। तो ये तो रहते हैं इसके कुछ मुख्य फायदे जो पतंजलि आरोग्य वटी का सेवन करने से हमको मिलते हैं। हालांकि तीनों ही तत्व गिलोय, नीम और तुलसी, इन तीनों के फायदे इतने सारे होते हैं कि लगातार बोलते रहें तो 1.5-2 घंटे तक भी इनका बखान समाप्त नहीं हो पाता है। लेकिन वीडियो को शॉर्ट रखने के लिए मैंने मोटे मोटे फायदे आपको बता दिए हैं। बात करें इस मेडिसिन की सेवन विधि और डोजेस के बारे में, तो सामान्य तौर पर नॉर्मल अडल्ट इंसान को इसकी 2-2 टैबलेट सुबह और शाम के समय पर सेवन करनी चाहिए। गुनगुने पानी के साथ में अथवा हल्दी वाले दूध के साथ में सेवन करना बहुत अच्छा ऑप्शन रहता है। ध्यान रखिए कि दूध यदि गाय का रहता है तो सोने पर सुहागा वाली बात चरितार्थ हो जाती है। जो बच्चे हैं 5 साल से लेकर 14-15 साल तक की आयु में, उनको एक एक गोली दिन में 2 बार देना पर्याप्त रहता है। और जो 5 साल से छोटे बच्चे हैं उनको आधी या चौथाई गोली पीस करके शहद के साथ चटा देने से काफ़ी अच्छा लाभ यह करती है। बात करें इस मेडिसिन के सेवन काल में कुछ सावधानियों के बारे में, तो सच एज
कोई विशेष सावधानी इस मेडिसिन के सेवन के कारण रखने की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन इतना आप ज़रूर ध्यान रखिए कि जिस भी रोग में आप इस मेडिसिन को सेवन कर रहे हैं तो उस रोग में बताए गए जो पथ्य अपथ्य आदि हैं, परहेज आदि का पालन आपको करना चाहिए। ऐसा कोई भी आहार विहार आप सेवन ना करें जिसका सेवन करने से आपका रोग बढ़ जाए अथवा रोग के लक्षण जो है वो स्ट्रॉन्ग हो जाएं। सबसे लास्ट में बात करते हैं हम इस मेडिसिन की प्राइसिंग के बारे में। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि 80 टैबलेट्स की यह पैकिंग रहती है और 80 टैबलेट्स की पैकिंग की जो कीमत है वो 60 रुपये रहती है, अर्थात 75 पैसे की एक टैबलेट आपको यह पड़ती है पर डे। यदि 4 टैबलेट की क्वांटिटी में भी इसको सेवन किया जा रहा है तो 3 रुपये पर डे की थेरेपी इसकी आपको बैठती है। बात करें यह मिलती कहाँ पर है, तो आपके आसपास पतंजलि के मेडिसिन काउंटर अथवा मेगा स्टोर से बहुत आसानी के साथ में पतंजलि की आरोग्यवटी आपको उपलब्ध हो जाती है। ऑनलाइन भी आप इसको खरीद सकते हैं। ऑनलाइन परचेज करने का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो फ्रेंड्स, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। पतंजलि आरोग्यवटी के बारे में यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो पर आप एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। सबसे लास्ट में आपसे मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि हमारा यह चैनल हिंदी मेडिसिन रिव्यूज़, इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में लगा घंटी का बटन दबा करके नोटिफिकेशन ऑल पर आप क्लिक कर लीजिए, जिससे कि हमारी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपके पास में लगातार पहुंचते रह सकें। बहुत जल्दी ही मैं एक और नई वीडियो में किसी नई मेडिसिन की जानकारी के साथ में आपसे मुलाकात करूंगा। तब तक आप अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।